अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू एनिमल पॉइंट पीके ऑफिशियल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं मौजूद हूँ AQ गोट फार्म में मुजम्मिल भाई के पास मौजूद हूँ। मुजम्मिल भाई के इनविटेशन के ऊपर आज मैं मौजूद हूँ AQ गोट फार्म के ऊपर। जो लोग मुजम्मिल भाई को जानते हैं दैट्स वेरी गुड। मेरे हिसाब से यार 90 to 95% यार ये लोग ये जानते हैं मुजम्मिल भाई को। जो लोग नहीं जानते तो मैं बता देता हूँ कि मुजम्मिल भाई यूट्यूबर हैं। कैटल मार्केट कराची और पाकिस्तान मीडिया टुडे इनका यूट्यूब चैनल है। और अगर आप लोग नए हैं और अगर आप लोगों ने इनके चैनल को विजिट नहीं किया तो आप लोग ज़रूर इनके चैनल को विजिट करें। वीडियो पसंद आए तो आप इनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और साथ ये है कि भाई मुजम्मिल भाई के पास जो लॉट अभी जो फॉर सेल वाली है वो भी आपको इंशाल्लाह इसी वीडियो में दिखाएंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और एनिमल पॉइंट पीके ऑफिशियल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। ख़ास तौर पे जो मेरे फैंस हैं, जो मेरे दोस्त वगैरह हैं, उन सबसे रिक्वेस्ट है कि लाजमी एनिमल पॉइंट पीके ऑफिशियल को आपने सब्सक्राइब भी करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करना है। थैंक यू सो मच। अच्छा यार दोस्तों, अभी तो इंशाल्लाह इस वीडियो को जो हमने जो आगाज़ किया है वो किए हैं फॉर सेल वाले जो हैं एनिमल्स हैं। अभी जो मुजम्मिल भाई के पास मौजूद हैं इनके रूफ टॉप सेटअप के ऊपर वो सबसे पहले आपको दिखाएंगे। और कौन कौन सी ब्रीड्स के ऊपर काम करते हैं वो सबसे पहले इंशाल्लाह तो वो आपको पूछ के बताएंगे। और क्या क्या प्राइस रेंजेस में हैं वो आपको पूछ के बताएंगे। और मुजम्मिल भाई का जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो यहाँ पे इसमें वीडियो में भी मौजूद है और डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है। तो अगर आपने कोई भी बकरी आप लोग पसंद करें तो आप एक स्क्रीनशॉट मुजम्मिल भाई को उनके व्हाट्सएप नंबर के ऊपर इंशाल्लाह आप भेजेंगे तो वो आपको ज़रूर रिस्पॉन्ड करेंगे। और अगर आप मेरे रेफरेंस से अगर आप मुजम्मिल भाई से कांटेक्ट करेंगे तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर डिस्काउंट मिलेगा। ठीक है, तो आइए चलते हैं ज़रा सबसे पहले ज़रा मुजम्मिल भाई के पास कौन कौन सी वो हैं फॉर सेल के ऊपर बकरी हैं तो वो आपको दिखाते हैं। चलो भाई, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ये है मुजम्मिल भाई के पास ये कुछ ट्विंस बकरी मौजूद हैं। पहले ज़रा मुजम्मिल भाई से बात करते हैं। जी मुजम्मिल भाई, डिटेल्स। ये ट्विन सिस्टर्स हैं। ट्विन सिस्टर्स दोनों तकरीबन 4 दांत हैं। सही है, रिसेंटली 4 दांत हुई हैं। इन दोनों की फर्स्ट लैक्टेशन है, पहली बार लगी हुई है, लेकिन दोनों कंफर्म गब्बन है। ये वाली जो है मैक्सिमम 1 महीना लेगी, मैक्सिमम हो सकता है 1 से 2 हफ्ते में बच्चे दे, बिल्कुल तैयारी पर है ना। और वो वाली ले सकती है 1.5 से 2 महीने, ठीक है। लेकिन दोनों जो है ये कंफर्म गब्बन है, ट्विन सिस्टर्स हैं और साथ ही उठती बैठती हैं, साथ ही खाती पीती हैं और इत्तेफाक की बात है साथ ही बीमार भी होती हैं, साथ ही सही हो जाती हैं। दोनों को जो है अभी तकरीबन 2 हफ्ते पहले दस्त लगे थे, लेकिन दोनों के सेट होगा अल्लाह के करम से। 7 लगे दोनों को, 7 सेट हो गए। ज़बरदस्त है भाई। तो मेरी भी ख्वाहिश यही है कि अगर कोई भाई ख़रीदें तो वो दोनों साथ ही ख़रीदें, ठीक है, साथ लेके जाए, क्योंकि बहुत इनकी साथ ना अटैचमेंट बहुत है। ठीक है, तो अगर किसी को साथ खरीदनी हो तो भी अवेलेबल है, सिंगल में भी खरीदनी हो तो भी अवेलेबल। अच्छा मुजम्मिल भाई, बकरी तो या माशाल्लाह से यार आपकी हमने दोनों दिखा दी अभी है, तो ये बताएं कि भाई प्राइस रेंज क्या हो जाएगी, मतलब ये किससे और किसके बीच में? ठीक है, एग्जैक्ट बेशक मैं आपको बता देता हूँ। तकरीबन मेरे पास अभी जो जितना भी आपको भी कलेक्शन दिखाने वाला हूँ 20,000 से स्टार्टिंग प्राइस है। 20,000 से लेके 60,000 रुपये तक की जो है प्राइसिंग के अंदर है। उसमें यानी कि टेडी से लेके गुलाबी, अबलक और टापरी सारी ब्रीड्स उसके अंदर शामिल है। तो ये प्राइस रेंज है 20,000 से लेके आपको 60,000 की रेंज में मिल जाएगा। ठीक है, सही है। तो दोस्तों यार ये दोनों ये बकरियां ये अभी फॉर सेल है मुजम्मिल भाई के पास। मुजम्मिल भाई का नंबर ये इस वीडियो में चल रहा होगा। जिन लोगों की रेंज और जिन लोगों का शौक इस ब्रीड का है तो वो लोग रब्ता कर सकते हैं मुजम्मिल भाई से। जी मुजम्मिल भाई, नेक्स्ट पीस। नेक्स्ट आपको दिखाते हैं। अच्छा जी, नेक्स्ट पीस ये है हमारे पास माशाल्लाह से। ये अबलक और कामोरी अबलक कहलाती है, गुलाबी कामोरी का क्रॉस ना। तो ये इसलिए मुझे पसंद आई थी क्योंकि इसके जो बच्चे आएंगे ना, अगर आप इसको गुलाबी से क्रॉस कराते हैं तो इंशाल्लाह बहुत बेहतरीन बच्चे आएंगे। अच्छा, इसके हवाले से एक बात और ये बताता चलूँ कि ये अगर मेरी इसकी डील होती है किसी से तो मैं प्रेग्नेंट की डील नहीं करूँगा, गब्बन की डील नहीं करूँगा। ये नसीब पर है आपके। अगर ये निकली गब्बन ठीक, नहीं निकली तो मेरे पास ब्रीडर भी मौजूद है माशाल्लाह से, प्योर गुलाबी ब्रीडर। अगर हीट पर आ जाए तो आप आके फ्री ऑफ कॉस्ट मुझसे इसको लगवा सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल अभी मुझे इसको लिए हुए तकरीबन 1.5 हफ्ते हो गए हैं, अभी तक जो है ना ये उसके ऊपर हीट पर आई नहीं है। ठीक है, तो ये आपका नसीब है। कोई आके फिज़िकली चेक करना चाहता है तो चेक कर ले कि ये गब्बन है या नहीं है। लेकिन दूसरा झोल होगा इसका, इससे पहले एक मरतबा बच्चे दे चुकी है। और दांतों की बात करें तो 4 दांत है। ठीक है जी, ठीक है, सही है। अच्छा तो दोस्तों खैर आपको एक साइड दिखाई थी और ये है इसकी ये दूसरी साइड है। ठीक है भाई, आप माशाल्लाह से आप देखें ज़रा,
अल्लाह ने इसको यार बड़ी फुर्सत से बनाया। वैसे मुजम्मिल भाई क्या कहेंगे आप? बहुत प्यारा प्रिंट है इसका, प्रिंट ही है जिसकी वजह से मुझे पसंद आई है, वरना मैं नॉर्मली जो है ना क्रॉस ब्रीड के अंदर बकरियाँ नहीं लेता, या तो प्योर कामोरी या प्योर गुलाबी। लेकिन इसकी जैसे नाक है नकोड़ वो पिंक नोज के अंदर है, बाकी नीचे थोड़ा सा मोजा प्रिंट टाइप का जो एक इसके अंदर वो आया टच आया है। ठीक है, इसको गुलाबी से भी आप क्रॉस करें तब भी इंशाल्लाह खूबसूरत बच्चे आएंगे, कामोरी से क्रॉस कराएं तब भी खूबसूरत बच्चे। बेहतरीन हो गया भाई। ठीक है भाई, ये भी बकरी अभी वो है फॉर सेल के ऊपर है। अच्छा तो दोस्तों कि जिस तरह की अभी ट्रेंडिंग में आजकल कलर है, अगर आप लोगों का शौक कलर या एक अबलग कलर का है तो भाई ये इस बकरी को तो मैं ज़रूर आप लोगों को रिकमेंड करूंगा। अच्छा भाई, ये नेक्स्ट पीस क्या आ गया है भाई मुजम्मिल भाई के पास। ये जो बकरी है इसकी डिटेल्स अभी सबसे पहले आपको ज़रा लेके देते हैं मुजम्मिल भाई से। जी मुजम्मिल भाई। यार ये गुलाबी बकरी है, ठीक है, एक इसका सिंगल स्पॉट है छोटा सा उस तरफ अगर आप ठीक है दिखा दो, ठीक है, बस एक ये स्पॉट है इसका, और इसके कोई भी स्पॉट नहीं है, बाकी प्योर वाइट में है ना ये। ठीक है, ठीक है। बाकी गब्बन होने के एतबार से डॉक्टर को मैंने चेक कराई है, डॉक्टर साइन को ना, तो उन्होंने कंफर्म किया है कि ये गब्बन है। ठीक है, अब मुझे आइडिया नहीं है कि यार ये कितने महीने की गब्बन है, हो सकता है 2 से 2.5 महीने की गब्बन हो। सही है। व्यापारियों से मैंने खरीदी है, उनके बकौल गब्बन है, और मैंने डॉक्टर साहब को चेक करा दिया। दांतों की जहाँ तक बात है तो ये 6 दांत में है बकरी, और अगर इसके हम लैक्टेशन की बात करें तो इसका सेकंड लैक्टेशन है, इससे पहले एक बार ये बच्चे दे चुकी है। ठीक है, बाकी आप इसको थोड़ा पीछे की साइड से भी दिखा दो, क्योंकि गब्बन बकरी को ये सारी चीज़ें जो है जो एक्सपर्ट लोग होते हैं वो देख के आइडिया भी कर लेते हैं कि भाई उसकी प्रेगनेंसी में कितना टाइम है या क्या है क्या नहीं। सही है, तो इससे भी एक ज़रा आपको आइडिया हो जाएगा। बाकी फिजिकली कोई चेक करना चाहे तो आके चेक कर ले, उसका मोस्ट वेलकम। कोई भी चेक करना चाहे चेक कर सकते हैं आके। बाकी इसकी भी भाई ब्लड पैरासाइट की हमने वैक्सीन की हुई है, और इसके अलावा जो है वैक्सीनेटेड है और सेहतमंद है, अल्लाह के करम से किसी किस्म की कोई बीमारी नहीं है, अल्लाह का शुक्र है। बेहतरीन हो गया भाई। एक बकरी और है मेरे पास अभी, गुलाबी बकरी, जो इसके साथ ही मैं लाया था, लेकिन वो थोड़ी सी बीमारी में चल रही है, इस वजह से वो मैं सेल नहीं कर रहा हूँ। जब तक उसका ट्रीटमेंट कम्प्लीट नहीं हो जाएगा तो वो मैं सेल आउट नहीं करूँगा। ये वाली अल्लाह के करम से किसी बीमारी में भी नहीं है और वैक्सीनेटेड भी है, इसलिए ये फॉर सेल है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताना भूल गया, जिस वजह से मुझे ये बकरी पसंद आई थी, वो इसका नाक का जो वो है ना तोता फेस जिसको आप कहते हैं, नकोड़ की बात कर रहे हैं, जो कर्व है, इस वजह से जो है ना ये मुझे पसंद आई थी बकरी कि इसका। बाकी दूसरी बकरियां भी मेरे पास गुलाबी आपको दिखाऊंगा, उनके ऐसे फ्लैट फेसेस हैं। ठीक है, लेकिन ये बकरी जो है ना ज़रा इसको तोता फेस कह लें या आप इसको कर्व फेस कह लें, उसमें मौजूद है, वैसे मुझे पसंद आई है। ठीक है भाई, नेक्स्ट पीस अभी आप लोगों की खिदमत में अभी हाजिर करते हैं। जी मुजम्मिल भाई। ये है AQ गोट फार्म की स्पेशलिटी। ठीक है, ये है फ्लाइंग टापरा, इसका हमने नाम रखा है। ये हमारे फॉर्म पे 2-3 डॉन है ना सर, उसमें ये 2nd नंबर इनका है। सही है, इनको बांध के रखना पड़ता है, वरना तो ये इतनी उधम मचाते हैं ना। हर किसी को मारते भी हैं, सींगे भी हैं इनकी। एडवांटेज है इनको, और छोटे साइज के भी हैं तो फौरन से फुदक के निकल जाते हैं मार के अगले को। सही बात है। तो ये सीन है इनका, और इसी चक्कर में इसके जो है ना हल्की सी चोट भी लग गई थी। ये चीज मैं बता देता हूँ तौर पे, हल्की सी इस पाँव में इसके चोट लगी थी, ये उछलने कूदने की वजह से। उसके बाद से फिर मैंने इसको रस्सी डालना शुरू कर दी है, लेकिन चोट अल्लाह के करम से सही हो गई है। घुटने पे लगी थी इंटरनली, एक्सटर्नल कोई चोट नहीं है, यहाँ लगी थी इसके चोट। सही है, ये उछल कूद कहीं कर रहा था ना, लेकिन अब अल्लाह के करम से सेट है। इसको पेन किलर वगैरह इंजेक्शन लगा के ठीक है सही कर दिया, बिल्कुल एक्टिव है। ठीक है। अच्छा मुजम्मिल भाई जरा डिटेल्स वगैरह दे दें यार, अगर आप इसकी देना चाहें तो। डिटेल्स इसकी ये है कि यार ये तकरीबन 6-7 महीने का है। ठीक है, और आंडू है, अगर कोई ब्रीडिंग पर्पस में यूज करना चाहे तो उसके लिए भी यूज कर सकता है, और अगर कोई कुर्बानी के लिए यूज करना चाहे तो खस्सी करा के इसको कुर्बानी के तौर पे भी इसको पाल सकते हैं। ठीक है, सही है। और इसके अलावा वैक्सीनेशन इसकी भी करवा दी है हमने, वही ब्लड पैरासाइट की। ठीक है, वैक्सीनेशन हुई भी है, एक्टिव है। आप इसको कचरा भी खिलाएंगे वो भी खाएगा, कोई चीज नहीं छोड़ेगा ये। और खर्चा हो जाएगा आपका। हाँ, खर्चा बिल्कुल बचाएगा ये आपका ना। ठीक है, और जरा से भी इसके नखरे नहीं है। खर्चा बचाएगा, मर्जी अपनी करेगा, लेकिन लेकिन खर्चा बचाएगा, लेकिन दूसरे जानवरों को आपको बचाना पड़ेगा इससे। सही है भाई, ये छोटा डॉन है। ठीक है भाई, यार ये छोटा डॉन, फ्लाइंग डॉन या फ्लाइंग टापरा भाई। जिन भी भाई को अगर यार ये चीज अगर समझ में आए, इनके हमने रखे हैं। अच्छा भाई, जिन भी भाई को अगर यार फ्लाइंग टापरा अगर ये AQ गोट फार्म पे अगर ये पसंद आया हो, बिल्कुल, तो आप लोग मुजम्मिल भाई से रब्ता कर सकते हैं। अच्छा, एक चीज मैं राब्ते के हवाले से यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ कि मेरे 2 नंबर्स हैं। एक जोंग का नंबर है जो मैंने कॉल के लिए रखा हुआ है, क्योंकि हमारे घर की बैक साइड पे ना सेंट्रल जेल है, जैमर्स लगे हुए हैं, उसकी वजह से कॉल मिलती नहीं है। जोंग वाले पर भी बड़ी मुश्किल से मिलती है। और एक है मेरा यूफोन का व्हाट्सएप का नंबर, तो कोशिश करें कि मुझे व्हाट्सएप पर आप लोग स्क्रीनशॉट सेंड कर दिएगा। जोंग वगैरह पर भी आप कांटेक्ट करेंगे तो मुश्किल ये कि कॉल मिले, फिर लोग बाद में नाराज़ होते हैं कि आप
को कांटेक्ट करें, लेकिन आपका नंबर ही बंद जा रहा है, वो जैमर्स की वजह से नंबर बंद होता है। ठीक है भाई, बेस्ट हो गया भाई, बेहतरीन हो गया भाई। नेक्स्ट पीस भाई अभी आप लोगों की खिदमत में हाजिर करते हैं भाई। अच्छा भाई दोस्तों, भाई एक और टेडी आप लोगों की खिदमत में हाजिर है जी मुजम्मिल भाई। ये भी माशाल्लाह से टेडी बकरी है और ये भी गब्बन है ना, कंफर्म गब्बन है। ठीक है। और ये भी जो है ना बहुत लड़ाका टाइप की बकरी है, लेकिन बिल्कुल एक्टिव है माशाल्लाह से, और तकरीबन 3 महीने की गब्बन है ये। ठीक है। और ये दांतों में क्या मुजम्मिल भाई? दांतों में 6 है, इसका दूसरा झोल है। इससे पहले जो मैंने 2 टेडी बकरियां दिखाई थी 4-4 दांतों में, वो जो चीना प्रिंट में थी, उनका पहला झोल था। ठीक है। इसका दूसरा झोल है, तो इसका आप थन वगैरह भी दिखा सकते हो। इससे पहले भी ये बच्चे दे चुकी है ना। ठीक है। तो एक्सपेक्टेशन क्या है? 2 बच्चे? एक्सपेक्टेशन बिल्कुल 2, इनके तो 2 होते ही है ना, नॉर्मली है इनके टेडी बकरियों का ना 2। ठीक है, सही है, सही है। तो ये है इसका। अच्छा भी दोस्तों, भाई ये भी जो बकरी ये अभी फॉर सेल के ऊपर है, एक ही गोट फार्म और मुजम्मिल भाई के पास। अगर आप लोगों को ये बकरी पसंद है तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर मुजम्मिल भाई के व्हाट्सएप नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। मुजम्मिल भाई का व्हाट्सएप नंबर इस वीडियो में यहाँ पे आ रहा है। ठीक है भाई। नेक्स्ट पीस आप लोगों की खिदमत में अभी हाजिर करते हैं। तो दोस्तों यार, ये वो बकरी हैं कि जो मुजम्मिल भाई की बकरी अभी जो मिस कैरेज का कि जो सीन हुआ था, ये वो बकरी मौजूद है। ये अभी फॉर सेल के ऊपर है यार। ये बकरी अभी तकरीबन 2-2.5 हफ्ते पहले इसका मिस कैरेज हुआ था। मैंने वीडियो डाली थी, 3 बच्चे इसके थे माशाल्लाह। हाँ, ज़बरदस्त भाई, 3 बच्चे थे। लेकिन हुआ ये था कि हमने ख़रीदी थी गंडो आदम से। अब वो वहाँ पे तो गांव देहात में तुम्हें पता है किसी भी ब्रीडर से लगा देते हैं वो लोग, तो अलग आसरा ही नहीं करते। हाँ। तो ये गुलाबी ब्रीडर वगैरह से किसी से बड़े ब्रीडर से लगी हुई थी, तो बच्चों का साइज़ बड़ा था, इस वजह से जो है वो मिसकैरेज हो गया है इसका ना। लेकिन अब ये है कि अल्लाह ताला के करम से बकरी बिल्कुल सेहतमंद है। इसका हमने 1 हफ्ते पूरा ट्रीटमेंट किया है, इसको ड्रिप्स भी लगवाई, सारी चीज़ें करी। अब अल्लाह के अभी ओके है, बिल्कुल सेट कंडीशन में है। हाँ बिल्कुल सेट कंडीशन में है, ये सही है। खाने पीने में हर चीज़ के अंदर बिल्कुल सेट है। तो अब इसका ये है कि मेरा जो ब्रीडर है ना, जिससे मैं लगवाने के लिए लेकर आया था, वो ब्रीडर इस वक्त जो है बीमार चल रहा है काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सीवियर कंडीशन में। मैं तुम्हें भी दिखाया भी है, 3-4 दिन से उसको मैं ड्रिप्स लगवा रहा हूँ। ठीक है। तो बेसिकली मैं उससे इसको क्रॉस करवाने के लिए लाया था। अब उसका मुझे कुछ नहीं पता वो कब तक सेट होगा, कब तक नहीं होगा। इसलिए यह है कि अगर किसी को ख़रीदनी हो, कोई इंटरेस्टेड है तो ख़रीद सकता है। ये कोडू 0 साइज कोडू जो होता है ना, ये उसके अंदर है। देखो तख्त पे खड़ी हुई है और मैं खड़ा हूँ, और अभी भी ये देखो ये कहाँ पहुँच रही है। बिल्कुल बिल्कुल भाई, ये देखना बहुत ही, अगर आप इसको मैं नीचे अगर इसको ज़मीन पे खड़ा करूँगा ना, तो शायद तख्त तक भी नहीं आएगी। हाँ, हकीकत नहीं आएगी, हकीकत बात है। तो इसके जो छोटा साइज है ना, इसकी वजह से ये मुझे पसंद आई थी और मैंने परचेज की थी। अच्छा भाई, बाज़ लोग यार ये देखते हैं कि यार ये बकरी में ये खूबसूरत नहीं है, तो यार ये बच्चे भी अच्छे के अनमे के नहीं दे सकती। तो भाई यार सबसे पहले ये मैं आपको बता दूँ कि भाई ब्रीडर अगर आपके पास अच्छा होगा ना, तो भाई तो वो बच्चे जाते हैं अपने बाप के ऊपर ही जाते हैं। 70 to 80% ब्रीडर का आता है, ब्रीडर का आता है। बाकी बकरी जो है ना, वो इसीलिए जो भी एक्सपर्ट फार्मर है ना, यही रेकमेंड करते हैं कि बकरी आपको लो क्वालिटी में ले, लो क्वालिटी। हाँ, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है कि आप बहुत कोई लाखों में बकरियां खरीदें। आप नॉर्मल प्राइस रेंज में बकरी खरीदें। ब्रीडर के ऊपर आप जो है ना पेट भर के पैसा खर्च करें। बिल्कुल यही बात है। अगर आप लोगों को कोडू बकरी या 0 साइज बकरी अगर आप लोगों को पसंद है, तो आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर मुजम्मिल भाई के व्हाट्सएप नंबर के ऊपर रब्ता कर सकते हैं। ठीक है मुजम्मिल भाई। ओके, तो भाई दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। मुजम्मिल भाई की जो ये सारी की सारी जो लॉट है, ये अभी फॉर सेल के ऊपर है। जिन लोगों को भी अगर समझ में आ रही है, तो एक स्क्रीनशॉट लेकर आप मुजम्मिल भाई का व्हाट्सएप नंबर के ऊपर आप लोग इनको भेज सकते हैं। और मेरा नाम लेने के ऊपर या मेरे चैनल का नाम लेने के ऊपर आप लोगों को एक खुसूसी डिस्काउंट आप लोगों को मिलेगा। तो चलो मिलते हैं किस नेक्स्ट वीडियो में, किस नेक्स्ट स्पॉट पे। तब तक के लिए मुझे और मुजम्मिल भाई को दीजिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।